अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हादिया और आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी सिनेमन रोल। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं हाथ धोऊंगी। सिनेमन रोल बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए वो हैं चीनी 3 टेबलस्पून, बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून, ऑयल 1/2 टेबलस्पून, मक्खन 4 टेबलस्पून, नमक 1/2 टीस्पून, यीस्ट 2.5 टीस्पून, अंडा 1, नीम गर्म पानी हमने लिया है 1/2 कप, 3.5 कप मैदा, 3 टेबलस्पून दूध। सबसे पहले लूंगी मैं मैदा, उसके अंदर मैं बेकिंग पाउडर ऐड करूंगी। और इसको मिक्स करूंगी। बेकिंग पाउडर मैंने इसके अंदर मिक्स कर दिया है। अब मैं सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड करते जाऊंगी। नमक, यीस्ट, ऑयल, शुगर, इसको मिक्स करूंगी और इसके अंदर अंडा भी ऐड करूंगी। और इसको मिक्स करूंगी। अब मैं इसके अंदर ऐड करूंगी बटर, और इसको गूंदूंगी। मिक्सचर को अच्छी तरह मैंने मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको नीट करूंगी। डो को अच्छी तरह मैंने नीट कर दिया है। अब मैं इसको राइस होने के लिए रख दूंगी 30 मिनट्स के लिए। सिनेमन रोल की फिलिंग के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए वो हैं सिनेमन यानी दालचीनी, ब्राउन शुगर 1/2 कप, मक्खन 1/2 कप। सबसे पहले लेंगे हम सिनेमन, इसको हम ग्राइंड करेंगे। सिनेमन मेरी ग्राइंड हो गई है। अब मैं इसको निकाल दूंगी। अब मैं इसको निकाल दूंगी। आप ये पीसी हुई भी ले सकते हैं। ग्राइंड होके इसकी क्वांटिटी
2.5 टेबलस्पून हो गई है। अब मैं सिनेमन को ब्राउन शुगर के अंदर ऐड करूंगी और इसको मिक्स करूंगी। अब ये दोनों अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। अब मेरी डो राइस हो गई है, 30 मिनट हो गए हैं। अब मैं थोड़ा सा ऑयल अपने हाथों के साथ लगाऊंगी। इसको उतार दूंगी। डो मेरी रेडी हो गई है। अब मैं मैदा छिड़कूंगी। अब मैं इसको बेलूंगी। अब मैं इसके ऊपर बटर लगाऊंगी इक्वल अमाउंट में। बटर मैंने इक्वली अमाउंट में सारों पे लगा दिया है। अब मैं इस मिक्सचर को इसके ऊपर स्प्रेड करूंगी। मैं हाथों की मदद से इसको स्ट्रेट करूंगी। अब मैं इसको रोल करूंगी। इसको कट करूंगी। अब मैंने एक पैन लिया है, उसको मैं ऑयल से ग्रीस करूंगी। ऑयल से मैंने इसको ग्रीस कर दिया है। अब मैं बटर पेपर इसके ऊपर रखूंगी। अब मैं इसको बेक होने के लिए रखूंगी। मैं इसका सर्व करूंगी और इसकी डेकोरेशन के लिए मैंने कंडेंस मिल्क ली है। अगर आपको कंडेंस मिल्क बनाना नहीं आती तो मैंने इसको बनाना सिखा दिया हुआ है। अब मैं चॉकलेट से इसकी डेकोरेशन करूंगी। सिनेमन रोल मेरे रेडी हैं। बहुत टेस्टी लग रहे हैं देखने से। ये देखिए कितने मजे का लग रहा है, टेस्टी टेस्टी। सिनेमन रोल मेरे रेडी हैं। अब मैं इसको टेस्ट करूंगी। बहुत टेस्टी हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे घर में जरूर ट्राई कीजिए। बाय बाय।